2 TB का ये SSD हार्ड डिस्क। दोस्तों यदि आपको अपने लैपटॉप में हार्ड डिस्क को अपग्रेड करना है, SSD में कन्वर्ट करना है तो टर्न ऑफ कीजिए, बैटरी रिमूव कर दीजिए। SSD के लिए यहाँ पे 2 स्क्रू लगे हुए हैं तो इसको अनलॉक कीजिए, इस तरीके से पुल कीजिए और हार्ड डिस्क यहाँ पे बाहर आ जाएगा। इसको रिमूव करने के लिए यहाँ पे साइड में 2 स्क्रू लगे हुए हैं, इसको आप रिमूव कीजिए। अपने पुराने हार्ड डिस्क को यहाँ पे रिमूव कर दीजिए। 2 TB का ये SSD हार्ड डिस्क तरीके से इसमें स्लाइड कीजिए। तो यहाँ पे इस तरीके से इंसर्ट करने के बाद दोनों स्क्रू को टाइट कर दीजिए। इसमें ऑपरेटिंग सिस्टम को इंस्टॉल कीजिए और इसके बाद अपने लैपटॉप में न्यू हार्ड डिस्क को यूज कर सकते हैं।